दोस्तों अमेरिका के 18% लोग ये क्लेम करते हैं, ये दावा करते हैं कि उन्होंने कभी ना कभी किसी न किसी जगह पर उन्होंने भूतों को देखा है या फिर कभी ना कभी उसको महसूस किया है। ऐसा अमेरिकन क्लेम करते हैं। फैक्ट नंबर 2, दोस्तों हमने अक्सर मछलियां देखी होंगी, पर क्या आपको मछलियों का ये फैक्ट मालूम है कि जो मछलियां हैं वो इंसानों की तरह खांसती भी हैं। जैसे हम इंसान खांसते हैं ना ऐसा करके, वैसे ही मछलियां भी खांसती हैं अपनी लाइफ में। अभी तक आपको ये फैक्ट नहीं मालूम था तो इस वीडियो को अभी लाइक कर दे और भी ऐसी अमेजिंग वीडियोस को देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए।